Hi guys, welcome to my channel ख्वाहिश की दुनिया। एंड फाइनली मेरा कमबैक हो गया है। एंड हाँ, और इतने दिनों से मेरी वीडियोस भी नहीं आ पा रही थी, तो फाइनली कमबैक हो गया। मैंने ना 3 वीडियोस डाली है मेरे चैनल पे, रील डाली है, वो उसको देखना, ज़रूर देखना। एंड आज मैं एक वीडियो भी ले आई हूँ बहुत अच्छी सी, एंड वो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो टाइटल देख के तो आप समझ ही चुके होंगे। यस, मैं बनाने वाली हूँ आज स्लाइम, वो भी आपके साथ, वो भी बहुत इजी तरीके से। तो हाँ, दिखाती हूँ मैं आपको। यहाँ पे मैं ले आई हूँ एक बोल। ओके, अब दिख रहा होगा आपको ढंग से ना। मैं ले आई हूँ एक बोल यहाँ पे, इसके अंदर ऑलरेडी पानी है, इसके अंदर ऑलरेडी पानी डाल रखा है मैंने। तो आपको फर्स्ट इंग्रेडिएंट चाहिए एयर ड्राई क्ले। ये रही वो एयर ड्राई क्ले, तो आपको पता है किसी भी शॉप पे मिल जाती है। वेट, थोड़ा सा ढंग से मैं दिखा दूँ आप लोगों को, दिख नहीं रहा होगा, सॉरी फॉर दिस। हाँ, तो ये एयर ड्राई क्ले है। मैंने इस एयर ड्राई क्ले को 4 कलर्स से मिक्स किया है। फर्स्ट है पर्पल, सेकंड है ब्लू, थर्ड है वाइट एंड फोर्थ है रेड। इन तीनों को मिक्स करके मेरे को ये वाला कलर बहुत पसंद आया, तो मैंने ये वाला कलर लिया है। एंड अभी मैं इसको डालने वाली हूँ पानी के अंदर। पहले अपन को एयर ड्राई क्ले लेनी है, पानी के अंदर इसको डाल लेना है। ओके, मैं ज़्यादा पानी हो गया तो मैं थोड़ा इसको कम कर देती हूँ। मैं इसको कम करती हूँ। हमारा पानी कम हो चुका है, मैं ज़्यादा ले लिया था। एंड आपको लेना है एक स्पून, एंड देन इसको मेल्ट होने तक रखना है, मतलब इसको थोड़ा मेल्ट सा करना है मिक्स करके। मैं इसको कर रही हूँ, जल्दी जल्दी से कर देते हैं। ये ओह, बाहर निकल जाता। अभी इसको मैं मिक्स करके, मतलब अच्छे से इसको पानी के अंदर मेल्ट कर देना है। तो मैं इसको करके मिलती हूँ आपसे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। मतलब इतना भी नहीं, बट हाँ टाइम लगेगा, तो इसलिए। तो मैंने इसको अच्छे तरीके से मेल्ट कर लिया है इसके अंदर। एंड ये बहुत, मतलब पूरा ऐसे मेल्ट सा हो चुका है, मिक्स हो चुका है, मतलब ढंग से पूरा। एंड अभी अपन को इसके अंदर डालना है, मेरे हाथ भी गंदे हो चुके हैं मैसे थोड़े। इसके अंदर अपन को डालनी है शेविंग क्रीम। मेरे पास शेविंग क्रीम, आप शेविंग फोम भी ले सकते हैं क्रीम के फॉर्म में, एंड आप फोम वाली भी ले सकते हैं। एंड इट्स योर चॉइस, इन दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं, पर मैं प्रेफर करती हूँ कि आप फोम ही लेना, उसमें से ज़्यादा फ्लफीनेस आती है। एंड इससे भी आ जाएगी, बट उसमें थोड़ी ज़्यादा फ्लफीनेस आती है, तो इसलिए। तो अभी हम इसको खोलते हैं और इसके अंदर डालेंगे अभी हम। बट ये वाली अगर आप लोगे ना तो ये बहुत स्ट्रांग होती है, तो इसको ना थोड़ी सी ही डालना आप, क्योंकि ये फिर ओवर एक्टिवेटेड कर देती है, तो काम बिगड़ जाता है। बस मैंने इतनी सी डाल दी है यहाँ पे, मैं इसको बंद कर देती हूँ। अब हम मिक्स करेंगे इसको। यहाँ से निकल चुकी है यार बाहर एंड थोड़ी स्लाइम फॉर्म में आने लग चुकी है। इसको मैं मिक्स करती हूँ। वाह, खुशबू बड़ी टेस्टी बोला मैंने, खुशबू बड़ी बहुत अच्छी खुशबू इसकी। वो स्लाइम की फॉर्म में थोड़ी बहुत तो आ रही है, बस वो ज़्यादा पानी हो गया है तो ऐसी सी हो रही है, बट हाँ हो जाएगी ढंग से। स्लाइम के फॉर्म में आ रही है फ्रेंड्स, आई एम सो हैप्पी। सी, ये स्लाइम के फॉर्म के अंदर आ रही है। मैं इसको और अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। बार बार ना साइड पे लग के ना निकल जा रही है। ओह हाँ, ओह बहुत सही बहुत सही, मतलब ज़्यादा चिपक भी नहीं रही है, बस थोड़ी सी गीली ज़्यादा है ये। रुको, मैं इसको हैंड अपने हाथ में लेके देखती हूँ। ओह मेरा हाथ देखो। आ
आई थिंक इसको थोड़े पानी की और ज़रूरत है बिकॉज ये ओवर एक्टिवेटेड हो चुकी है आई थिंक। तो मैं इसको पहले मिक्स कर देती हूँ, ढंग से कर देती हूँ, देन मैं बाद में मिलती हूँ आपको। इसको अच्छे से मैं नीड कर लूँ, देन मिलती हूँ मैं। फ्रेंड्स, मैंने इसको अच्छे से नीट तो कर लिया, बट ये ना ओवर एक्टिवेटेड हो चुकी है क्योंकि मैंने जैसे कहा था कि बहुत स्ट्रांग होती है, तो अगर अपन इसको थोड़ा सा भी डालेंगे तो ये ओवर एक्टिवेटेड कर देगी। बट इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। अब मेरे पास आता है एक मैजिक। जो हमारा बच गया था लेफ्ट ओवर वाटर था, क्योंकि हमने ज़्यादा वाटर ले लिया था तो मैंने इसके अंदर वो ट्रांसफ़र कर दिया था। या फिर आप पानी वाटर ले सकते हैं, पानी ले सकते हैं एंड ना उसको उसके अंदर इसको डिप कर सकते हैं, देन रहने देना, या फिर ऐसे से इसको लेके ऐसे नीड करते रहना जिससे ये फ्लफ़ी भी बन जाएगी। एंड मैं इसको ऐसे ही नीड कर रही हूँ, इसको पानी में से ऐड कर करके तो इसलिए जिसको अभी थोड़ी देर ऐसे पानी में रहने देते हैं बिकॉज ये बहुत ज़्यादा वैसे हो गई है। तो मैं इसको थोड़ी देर पानी में रहने देती हूँ, ऐसे करती हूँ। वाह, बहुत फ्लफ़ी फ्लफ़ी भी लग रही है ये पानी के अंदर। यानी थोड़ी थोड़ी चेंज होना स्टार्ट हो गई है, फ्लफ़ी तो बनती जा रही है, देखो धीरे धीरे स्टार्ट हो गई है फ्लफ़ी। ऐसा लग रहा है इसके अंदर ओनली स्लाइम है बट इसके अंदर पानी है। तो मैं इसको थोड़ा सा फ्लफ़ी करके मिलती हूँ आपसे। मैंने इसको थोड़ा सा फ्लफ़ी कर दिया है क्योंकि भी मैंने इसको पानी में रहने दिया था एंड वापस मैंने इसको नीट किया था, तो ये थोड़ी सी फ्लफ़ीयर होना स्टार्ट हो गई थी। फिर मैंने फिर से इसमें इसको पानी में ऐड कर दिया था, तो अभी तो ये मस्त हो चुकी है, मतलब हाँ अच्छी हो चुकी है। एंड आप हो, अगर आपका मन, ओ इधर पानी फैल गया, अगर आपका मन करे तो आप इसमें ग्लिटर या फिर और भी कलर ऐड कर सकते हो, या फिर कोई चार्म्स वगैरह भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो, बट मैं कोई ऐसे ही अच्छी लगती है तो मैं ऐसे ही रहने दूँगी। एंड अगर आपके पास कोई शेविंग क्रीम नहीं है तो आप एक्टिवेटर या बोरेक्स भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि मेरे पास एक्टिवेटर एंड बोरेक्स दोनों थे, बट फिर भी मैंने शेविंग क्रीम ली है जिससे मैं आपको शेविंग क्रीम से दिखा पाऊँ। एंड अगर आपको एक्टिवेटर या बोरेक्स से भी चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं बता दूँगी वो। तो अभी इसको मैंने ऐसे रहने दिया एंड तो मैं इसको वापस फ्लफ़ी करके मिलती हूँ। एंड ये जो क्रीम थी ना ये वाली ज़्यादा कुछ स्ट्रॉन्ग है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो उस वजह से ना मैं थोड़ा सा भी इसको डालती हूँ ना तो तब भी ये थोड़ी ऐसे ओवर एक्टिवेटेड होती है। एंड जो शेविंग फोम होगी ना, जो फोम के फॉर्म में होती है, उसको आप मतलब जितना भी यूज़ कर लो वो ज़्यादा नहीं होगी, वो बहुत मतलब ओवर एक्टिवेटेड नहीं करती। अगर आप उसको ज़्यादा डालोगे तो ही ओवर एक्टिवेटेड करेगी, वरना ये बहुत सही रहती है वो वाली। तो मैं प्रेफर करती हूँ कि आप वही लो, बट ये भी आप ले सकते हो अगर आपके पास ये वाली भी है तो। मैं आपको दिखा देती हूँ ये वाली VI जॉन की, इसका पैकेज ये रहा। एंड एयर ड्राई के लिए तो आप सब जानते ही हो, मैंने आपको मेरी बहुत पहले वाली वीडियो में भी एयर ड्राई क्ले से कुछ तो मैंने बनाया था शायद, हाँ डोनट कीचेन बनाया था मैंने अपनी पहले वाली वो एयर ड्राई क्ले वाली वीडियो में। मैंने डोनट वाला कीचेन बनाया था एंड मैंने वो दिखाया था आपको बना के, वो भी बहुत अच्छे से बना था, बहुत ज़्यादा अच्छे से बना था वो भी। तो ये देख रहे हो आप, हमारी स्लाइम फ्लफ़ी होने स्टार्ट हो गई एंड ये ना थोड़ी सी स्टिकी है, देखो मेरे हाथों पे चिपक भी रही है बहुत ज़्यादा। तो मैं इसका सोल्यूशन बताऊंगी, चिपकेगी तो क्या करना है। मैं पहले इसको अच्छे से फ्लफ़ी कर देती हूँ, देन बताती हूँ कैसे करना है। तो मैं बताती हूँ आपको कि मैं इसको फ्लफ़ी कैसे करूँगी। फर्स्ट आपको लेना है लोशन, मैं एंड इसको डालना है लोशन को इसके ऊपर, एंड देन
फिर इनको इसमें ऐसे करना है जिससे ये स्टिकी भी नहीं होती ज़्यादा एंड सही हो जाती है। सी बहुत फ्लफ़ी भी हो जाती है ये। हाँ जी, फ्लफ़ी भी हो जाती है। अभी थोड़ी सी देर ये स्टिक होगी बट उसके बाद सही हो जाएगी। थोड़ा ज़्यादा डाल देता ना मैंने, इसलिए स्टिक हो रही है ज़्यादा, बट आप ज़्यादा मत डालना। ये देखो मेरे हैंड्स कितने ज़्यादा गंदे हो गए हैं। मैं भी आपको मतलब इसको पूरे से अच्छे से नीट करके मिलती हूँ, बिकॉज वरना अगर ये ज़्यादा स्टिकी हो गई ना तो फिर बेड़ा गलत हो जाएगा, तो इसलिए फ्रेंड्स मेरे पास में ये थोड़ी सी मेल्ट होना स्टार्ट कर गई बिकॉज मैंने ज़्यादा डाल दिया था ये एक्टिवेटर क्या सॉरी लोशन, एंड ये थोड़ी मेल्ट होने लगी। तो मेरे पास है बहुत मस्त तरीका, अगर आपके पास एक्टिवेटर एंड बोरेक्स भी नहीं है ना तब इतनी सही चीज़ यूज़ कर सकती हूँ। मैं आपको बताती हूँ। ये सोच रहे होगा आप क्या है, ये है जैसे आपके पास कोई सोप तो होगा ही घर पे, है ना, सबके होता है सोप, साबुन, है ना। तो उसका कोई भी छोटा सा एक पीस लो, ब्रेक करो उसको, छोटा सा एक पीस लो एंड उसको ना पानी के अंदर ना 24 आवर्स तक छोड़ दो, वो मेल्ट हो जाएगा उसके अंदर। एंड पानी भी कम लेना, मतलब उसी के हिसाब से लेना कि मतलब ज़्यादा वो पानी जैसा ना हो जाए, बिल्कुल कम ही लेना पानी। अगर आप इतना सा पीस ले रहे हो तो फिर पानी भी कम ही लेना। मैंने थोड़ा ज़्यादा इसको मेल्ट किया था तो ये ऐसा बना है एंड ये ऐसा सा है, थोड़ा स्लाइमी स्लाइमी जैसे इसका टेक्सचर है एंड इसमें थोड़े से पीसेस भी दिख रहे होंगे आपको। एंड ये ना एक्टिवेटर की तरह वर्क करता है। लाइक मैं ये थोड़ा सा स्पून पे इस पर लग गया थोड़ा सा, मैं इसको इस पर टच करती हूँ, लगा के देखती हूँ तो देखो एक्टिवेटर की तरह काम करता है ये भी बिल्कुल। मैं एक्टिवेटर भी लगाती हूँ, मेरे पास है एक्टिवेटर, पर ना मैंने बहुत बार देखा है कि एक्टिवेटर ना स्लाइम को, एयर ड्राई क्ले वाली स्लाइम को मेल्ट सा कर दे रहा है। हाँ, मैंने बहुत बार करके देखा है, थोड़ा सा मेल्ट सा कर देता है वो। तो मैं तो पूरा दिन यही करती रहती हूँ काम, यही स्लाइम से ही करती रहती हूँ, तो मेरे को तो पता है। तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि ये बेस्ट है, इससे आप बना सकते हो, बहुत बेस्ट है, बहुत ज़्यादा। एंड आप इसकी रेसिपी भी देख सकते हो, मतलब आप सर्च कर लेना एंड रेसिपी भी इसकी आपको कहीं पर भी दिख जाएगी। टिकटॉक तो इंडिया में बैन है एंड कहीं पर भी मतलब यूट्यूब वगैरह पे मिल जाएगी आपको इसकी रेसिपी, तो हाँ आप देख सकते हो। बहुत सही चीज़ है ये, मैंने आपको बताना भूल गई थी मैं, तो इसलिए मैं अभी बताती हूँ। एंड अभी देखो हमें स्लाइम भी कितनी सही सी हो चुकी है, हमारी स्लाइम बहुत मस्त बन चुकी है। सी ऐसे मार बहुत मस्त। मैं आपको मिल लूँगी अब अगली वीडियो में या अगली रील में। एक्सीडेंट हो गया हमारे साथ, सॉरी गाइस, एक्सीडेंट हो गया था एक छोटा सा, गलती से गिर गया फ़ोन। मैं अब आपको मिलूँगी अगली वीडियो में। बाय, टेक केयर एंड वी कैन बाय, टेक केयर एंड हम बाद में मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।